हेलो अरुणिता जी, आपके चाहने वाले आपको कॉल कर रहे हैं, आपसे बात करना चाहते हैं। शुक्रिया करके आप फोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो अरुणिता जी, आप कहाँ पे बिजी हैं? बात को समझिए और फोन उठाइए। किसी को आपसे पर्सनल बातें करनी है, अर्जेंट बातें करनी है। शुक्रिया करके आप फोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। अरुणिता जी, बात को समझिए, बहुत जरूरी कॉल है आपके लिए। शुक्रिया करके जल्दी से फोन उठाइए और बात कीजिए अरुणिता जी।